ये तो कश्मीर है, कश्मीर। क्या क्या है ना, बच्चे देखे कितने खुश हैं, गुनगुना रहे हैं, गाने गा रहे हैं, सफर को बहुत ज्यादा हम लोग एंजॉय कर रहे हैं। बहुत कश्मीर व्यू देखें जी, होटल का नाम है और वैसे ही बिल्कुल ही जैसे उन्होंने नाम रखा है, बिल्कुल वैसे ही व्यू है। और और ठंडा पानी मैंने सही साथ पे ऊपर डाल दिया है और पानी की फुहार यहाँ तक मेरे ऊपर आ रही है। साले नाले रहोगे तो ऐश करोगे, जिंदगी के सारे मजे कैश करोगे, यूं कह ले। गाइस ये देखे बहुत मजा आ रहा है, ट्रॉली में हम लोग बैठ के ये नदी क्रॉस कर रहे हैं। ये जन्नत वाटरफॉल, अल जन्नत, वो देखिए जी कितना प्यारा है ये। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे और आपकी दुआ से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। जहाँ रहे इससे मुस्कुराते रहे, हमेशा हमेशा खुश रहें। हमारी ढेरों ढेरों दुआएं आप लोगों के साथ हैं। ये देखिए आप मार रोड पे हम लोग खड़े हैं और यहाँ पे तो स्नो पड़ी है लेकिन बहुत कम पड़ी है, वो मैंने आपको अपने ब्लॉग में दिखा चुकी हूँ। अब मैं जा रही हूँ शोगरान आगे नारायण। हाँ जी, ये देखिए हमारी गाड़ी आ चुकी है। मरी से हम लोग इधर से रवा दवा हो रहे हैं। आगे का सिलसिला मेरे ब्लॉग में आपको साथ साथ देखने को मिलेगा। कितनी देर में हम लोग पहुंचते हैं और कितनी देर का सफर है वो मैं आपको बताती रहूंगी। आप बस मेरे साथ रहिए और फुल एंजॉय कीजिए और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाए हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। शबनम सईद मुल्तानी ब्लॉग। लो मरी में जैसा कि आपको पता है कि आज तीसरा दिन है हमारा, तो हम आगे जा रही हैं, नाश्ता भी आगे करेंगे और गुड मॉर्निंग यहाँ से भी करें और आगे भी करेंगे। आगे भी जाके वहाँ पे भी करेंगे क्योंकि नाश्ता जहाँ पे करेंगे हमारी गुड मॉर्निंग वहीं पे होगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये देखें पहाड़, माउंटेन और ऊपर देखें बादल कितने प्यारे हैं, बहुत खूबसूरत ये लग रहे हैं। खुदा की ये कुदरत है, बिल्कुल पहाड़ कोई इतने बुलंद हैं और चोटियां इसकी इतनी घनी है, ऐसे आसमान के साथ जैसे टच कर रही है। ये तो माशाल्लाह हमें तो ऐसे फील हो रहा है जैसे ये पेंट की हुई कोई एक वॉल पर पेंटिंग सी लगी हुई हो। एक ख्वाब सा लग रहा है कि मुझे तो ख्वाब ही फील हो रहे हैं मम्मा, है ना? हाँ जी, कि हम लोग पहाड़ों में आ चुके हैं और क्योंकि हम लोग घर बैठ के ये चीज हम लोग बहुत मिस करते हैं। हमें ये इलाका बहुत खूबसूरत, ये देखिए मस्जिद, माशाल्लाह माशाल्लाह। खुदा की कौन कौन सी नेमत को हम लोग कहें सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बस एक ही बात दिल पे है, जो भी देख रहे हैं अभी कहीं पे रुकेंगे फिर नाश्ता करेंगे। मुझे तो ये पहाड़ी इलाके के रास्ते इतने खूबसूरत लगते हैं कि बस मैं कहती हूँ कि ये सफर खत्म ही ना हो। जी गाइस, नारायण कागान की तरफ हमारा रास्ता जो है रवां दवा है और हम भी सफर की तरफ रवां दवा है। पहले नाश्ता करेंगे फिर उसके बाद आज सही साहब की सीट मैंने संभाल ली है। आज नाश्ते की जल्दी मुझे है क्योंकि थोड़ा मेरा ब्लड प्रेशर का इशू होता है, तो मैंने टैबलेट कल भी नहीं मैं खा सकी दिन वाली, आज मैंने अभी गोली खानी है। नाश्ता करके पहले मैं टैबलेट लूंगी ब्लड प्रेशर हाई की और उसके बाद फिर जो होगा आपको व्यू दिखाती जाऊंगी। आज का सफर बहुत ज्यादा अच्छा और बहुत ज्यादा खुशगवार होने वाला है। आप लोगों को अंदाजा तो हो गया होगा कि हमारे चेहरे बहुत ज्यादा खिल उठे हैं। हम अपने सफर की तरफ रवां दवा है, एक न्यू सफर की तरफ। ये सामने कश्मीर है सारा।
जी ये देखें, बता रहे हैं कि इस तरफ सामने कश्मीर है। हाँ, पता तो आपको चल गया होगा कि हम कहाँ जा रहे हैं, कहाँ हम लोग आ लेकिन चुके फिर भी हैं। आपके लिए ये सरप्राइज है। देखें जी, ये हम लोग इधर नाश्ता करेंगे, ये होटल आ गया है और इधर हम लोग अब बैठ के नाश्ता करेंगे, मजे करेंगे और उसके और बाद फिर हम नीचे लोग से जाएंगे आपको पॉइंट दिखाते दरियाए हैं कि जी नीलम पे जाएंगे। ठीक हो गया। ये है जी वो होटल, हम लोग जब भी आते हैं यहाँ पे हमारा स्टे होता है पहले, उसके बाद हम लोग दरियाए नीलम पे जाते हैं। ये देखिए बहुत प्यारा खूबसूरत व्यू है। ये नीचे कश्मीर है, देखिए। हाँ जी, ये सामने जी कश्मीर शुरू हो जाएगा। ये है जी, देखे जी यहाँ पे हम लोग जाएंगे। ये नदी आपको नजर आ रही होगी, कैमरामैन मेरा क्लोज करके आपको दिखाए तो ये नीचे नदी है जो बह रही है और वो सामने है जी जहाँ पे हम लोग गुजर के जाएंगे कश्मीर को क्रॉस करके। फिर देखें हम लोग आगे कहाँ कहाँ जाते हैं। आपको बहुत मजा आने वाला है, बहुत अच्छी वीडियो होने वाली है, आप हमारे साथ जुड़े जुड़े रहिएगा। रहिएगा। कश्मीर व्यू देखें जी, होटल का नाम है और वैसे ही बिल्कुल ही जैसे उन्होंने नाम रखा है बिल्कुल वैसे ही व्यू है। और तो ये हमारा गर्मा गर्म नाश्ता आ गया, ये देखें मजेदार आ जी गया जी नाश्ता। पराठे और ये चने और साथ में अचार और ये हमारा आ गया है अंडा। और साथ में अचार दिया और सादा रोटी दी है और देखिए अंडा। तो व्यूअर मेरे से इंतजार नहीं हो रहा कि मैं करने लगा हूँ नाश्ता। तो आप जी जी, हमारे साथ जुड़े रहिएगा। मैं तो चालू कर रहा हूँ पहले से पराठे आता है। बिल्कुल ऐसे हैं जैसे घर में खुद बनाए हो, ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल सेम वैसे बने हुए हैं जैसे मैं अपने बच्चों को बना के देती हूँ। मैं चाहती हूँ थोड़ा सा मैं अचार के साथ पराठा खा के हाँ देखूं, जी। दिल चाह रहा है कुछ चटपटा सा चट। जबरदस्त। ओके जी, हम कर लेते हैं नाश्ता, फिर आगे का आप बताते हैं हाँ इंसान फिर को। मिलते हैं, नाश्ता कर लूँ मैं, अभी भूख लगी हुई है तो फिर टाइम भी हो गया है। बाकी का व्यू आपको नाश्ते के बाद दिखाऊंगी। गाइस जैसे ये हम ब्रिज क्रॉस करेंगे तो हम लोग कश्मीर में दाखिल हो जाएंगे और खुशी की हमारी इंतहा नहीं है कि हम लोग कश्मीर जा रहे हैं। और कश्मीर जाने को मैं बहुत ज़्यादा बेताब थी और मेरा बहुत दिल चाहता था मैं कश्मीर जाऊं, कश्मीर देखूं। जैसे ही हम ब्रिज क्रॉस करेंगे तो हम कश्मीर में दाखिल हो जाएंगे और दरियाए नीलम ये हमारे साथ साथ ही रहेगा। जहाँ पे हम लोग जाएंगे ये दरियाए नीलम भी हमारे साथ साथ ऐसे चलता रहेगा। और ये देखें जी, ये आ गया जी कश्मीर का, ये सामने लिखा हुआ है, ये हम क्रॉस करने लगे हैं और ये हम कश्मीर में दाखिल हो गए। ओ वाह, बहुत खूबसूरत है कश्मीर, जैसे कहते हैं बिल्कुल वैसे का वैसा ही है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। ये नदी हमारे साथ साथ चलेगी। ये है दरियाए नीलम, ये दरियाए नील भी हमारे साथ साथ जाएगा। और कश्मीर भी दिखाएं आप। और ये कश्मीर में तो हम लोग दाखिल हो चुके हैं, ये अब आ गया है, फ्लैग दिखाएं। ये कश्मीर का फ्लैग भी यहाँ पे लगा हुआ है। और आज आप लोग कुछ गुनगुना रहे नहीं हैं, आपकी एनर्जी क्यों कम हुई हुई है आज? नाश्ता तो आपको करवा दिया है भाई, क्या हुआ? कट जाएगा सफर साथ चलने से, कि मंजिल आएगी मगर साथ चलने से। ला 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 ला, हम हैं राही प्यार देखेंगे सनम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम, हम तुम्हारी राह देखेंगे सनम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम, तुम चले आओ पहाड़ों की कसम।
जी सही साहब। जी, ये तो कश्मीर है, इसकी फिजाओं का क्या कहना। कहना ये तो कश्मीर है, इसकी फिजा का क्या कहना। हंके ये कुनन क्या कहना, ये तो कश्मीर है कश्मीर। क्या कहना। बच्चे देखे कितने खुश हैं, गुनगुना रहे हैं, गाने गा रहे हैं। सफर को बहुत ज्यादा हम लोग एंजॉय कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है हमें। व्यू चेक करें जी, व्यू चेक करें और सामने का दरियाए मौसम नीलम देखें मेरे जी। साथ साथ है और दरियाए नीलम के किनारे पे मैं बैठी हूँ। इतना प्यारा व्यू है और बहुत अच्छा लग रहा है, दिल कर रहा है यहीं पे और बैठ जाऊं। कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए कि आपको हमारा ब्लॉग कैसा लग रहा है और कैसा हमारा देखें जी, सफर लग रहा है। बिल्कुल बिल्कुल, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेरे चैनल पे आपको सब कुछ मिलेगा देखने को। खूबसूरत सा देखें वो ब्रिज है, नीचे दरियाए नीलम है। चलते हैं फिर। गाइस ये देखिए न्यू लोकेशन और न्यू जगह, न्यू पॉइंट पे मैं आ चुकी हूँ। जन्नत ये ऑफशार है, यहाँ पे हम लोग फर्स्ट टाइम आए हैं। कश्मीर का ये हिस्सा है जन्नत वाटरफॉल, और यहाँ पे हम लोग ये देखे डोली आ चुकी है। इस डोली में हम लोग बैठ के आगे जाएंगे और आपको अच्छे अच्छे व्यू में दिखाऊंगी। बात जल्द है जी, आए जी सही साहब। इतनी खूबसूरत लोकेशन, कसम से क्या ही बात है जी, क्या ही बात है। ये मेरा कैमरामैन क्लोज करके दिखाया आपको। ये हम नदी क्रॉस करके कश्मीर, जन्नत कश्मीर को गाइस ये देखे बहुत मजा आ रहा है। डोली में हम लोग बैठ के ये नदी क्रॉस कर रहे हैं। ये देखिए जन्नत वाटरफॉल, और जन्नत वो देखिए जी कितना प्यारा है। ये न्यू न्यू हवा गाइस बहुत मजा आ रहा है कसम से। वाकई ये एक जन्नत का हिस्सा है, बहुत खूबसूरत है ये अब हम लोगों ने डोली क्रॉस कर ली है। हम लोग ये नदी क्रॉस करके हम लोग दूसरी तरफ आ चुके हैं। यार ये वो जगह नहीं जहाँ पे वो लड़की आई थी, ये तो वही जगह है। कौन सी नगर? वो जन्नत वाटरफॉल। हाँ जी, अल जन्नत वाटरफॉल ये न्यू एक हिस्सा बना है कश्मीर का। बहुत बहुत खूबसूरत है ये जगह। जी मैडम जी, कैसा लगा वो भी आपसे आप देखा था और ये भी देखा। जी जी, ये उससे बढ़ के कई गुना बढ़ के है ये। बहुत ही खूबसूरत है जी, बहुत ही। मेरे बाल सारे गाइस, मेरे बाल सारे उड़ चुके हैं। वो डोली में बैठ के आई हूँ, बाल बिखर गए हैं। आप मुझको ना देखें, आप बस व्यू को देखें। व्यू बहुत अच्छा है, आप एंजॉय करें। हाय व्यू बहुत अच्छा है, आप व्यू को एंजॉय करें। ये देखें जी, ये वाटरफॉल, फ्रेश पानी, ये नीचे कश्मीर वाटरफॉल पे। ये देखें जी, मैं आ चुकी हूँ। गाइस यूं नहीं कहते कि कश्मीर जन्नत नज़ीर। और मैं चेक करता हूँ यहाँ का पानी कैसा है। पानी कैसा है, ठंडा है, गर्म है, क्या है हम लोग देखेंगे, आपको बताएंगे। अब मैं कहीं गिर ही न जाऊं। मुझे तो तुम्हारे इरादे ऐसे लग रहे हैं। गाइस मैं भी चेक कर रही हूँ पानी। पानी बहुत ठंडा है और सही साफ। ये पानी बहुत ठंडा है, ये देखे, ये जा रहा है सही साहब के ऊपर। हेलो, ये देखो, और ये पानी और
ठंडा पानी मैंने सही साफ से ऊपर डाल दिया है और पानी की फुहार यहाँ तक मेरे ऊपर आ रही है। साढ़े नाल रहोगे तो ऐश करोगे, जिंदगी के सारे मजे कैश करोगे, यूं कह लें। कैसे मुझे बताओ ना, मैं आपको कह रही हूँ, है साढ़े नाल रहोगे तो ऐसे मजे करोगे। भाई बहुत खूबसूरत कश्मीर, बहुत खूबसूरत है और दिल नहीं चाह रहा यहाँ से मेरा भी कहीं पे जाने को, और दिल चाह रहा है कि मैं यहाँ पे बैठ जाऊँ। टाइम शॉर्ट है, आपको अच्छे अच्छे पॉइंट मैंने और भी दिखाने हैं और अच्छी अच्छी वीडियो भी आपको दिखानी है मैंने। जी मैडम जी, कैसा लगा आपको? वो डोली दिखाई और देखें डोली आ रही है, इसमें बैठ के मैं भी आई हूँ, अभी हम लोग आ चुके हैं। चलिए यहाँ का तो आपने व्यू कैसा लगा आपको? न्यू वाटरफॉल, ये मैंने आपको फर्स्ट टाइम मेरे आपको चैनल पे ये देखने को मिलेगा। कितना प्यारा ये व्यू है, आप लोग देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। आए मुजफ्फराबाद आए, अल जन्नत वाटरफॉल देखिए, जी जी, अल जन्नत वाटरफॉल पे आप लोग जरूर आए। और ये मैं आपको कहती हूँ कि यहाँ पे आप लोग आएंगे तो एंजॉय करेंगे, बहुत आपको अच्छा लगेगा। आप हमारे साथ जुड़े रहिए। ये देखें, ये नीचे देखे आए, मैं आपको दिखाती हूँ। ये वाला व्यू भी दिखाए, मेरे कैमरामैन आपको ये वाला व्यू भी दिखाएगा। और ये नदी वाला हिस्सा भी आए जी। तो यूं मैं कहूँगी सही सा 1 hour later कि मुजफ्फराबाद की ये पुल आ गई है, ये देखे ब्रिज आ गया है और इधर सुप्रीम कोर्ट है ये वाला मुजफ्फराबाद का, और ये नीचे सारा शहर है। ये हो गया जी शहर सारा, और ये खूबसूरत सी पुल, ये खूबसूरत सा ब्रिज बनाया हुआ। हाँ जी ये ब्रिज है जो हम क्रॉस करके जा रहे हैं आगे। और ये रहा शहर मुजफ्फराबाद, काफी बड़ी सिटी हो गई। यहाँ पे रुकने देंगे थोड़ी देर, पुल के ऊपर नहीं रुकने देंगे। ये हम लोग आ चुके हैं मुजफ्फराबाद शहर में, और यहाँ पे हम लोग कमरा ले रहे हैं रहने के लिए। आज का रेस्ट करते हैं यहीं पे करेंगे, और आगे की वीडियो फिर ये व्लॉग का इधर एंटर ना कर देंगे, काफी बड़ा नहीं हो जाएगा। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, कैसे कह रहे हो? और ये शहर दिखाएं जी मुजफ्फराबाद, देखें जी माशाल्लाह क्लोज करके वो पुल भी आप क्रॉस करके दिखाएं, देखें वो पुल का भी व्यू वहाँ पे नजर आ रहा है, बहुत खूबसूरत सा। और ये शहर है, पूरी सिटी है मुजफ्फराबाद, और मैं आ चुकी हूँ इधर मुजफ्फराबाद में। आज का स्टे हमारा इधर है रुकने का, और उसके बाद बहुत कुछ आपको मेरे चैनल पे देखने को मिलेगा, और बहुत मजे मजे की वीडियो और व्यू और लाइव बर्फबारी और स्नोफॉल, क्या ही बात है। जो हम देखने के लिए आए हैं वो तो हम लोग देख के जाएंगे इंशाल्लाह। कैसे सही साहब? जी व्लॉग का करते हैं यहीं पर एंड। हाँ जी, मैं चाह रही हूँ कि व्लॉग का यहीं पे एंड कर दूं, बहुत बड़ा हो जाएगा। नेक्स्ट व्लॉग फिर आगे से शुरू कर देंगे, या इसी को कंटिन्यू रखें? नहीं से इधर का चले जी। मुजफ्फराबाद यहाँ पे हम लोग करने लगे हैं स्टे, और ये अब ये वीडियो का यहाँ पे मैं करती हूँ एंड। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट व्लॉग में। नेक्स्ट व्लॉग मेरा और भी ज्यादा अच्छा और भी ज्यादा मजेदार होने वाला है, और वो आप लोगों ने देखना नहीं भूलना, और आप मेरे साथ जुड़े रहिए। मिलती हूँ फिर किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए ओके, अल्लाह हाफिज। आप ब्रेक के बाद फिर मिलते हैं।